आज के हमारे माशरे में क्या हो रहा है हम ठीक है जी खुद खा लिया खुद अच्छा पहन लिया ठीक है हमें क्या हजरत जो जैसे होता रहे जो जैसे करता रहे हमें क्या किसी से तो साहिब जरा ये भी देखिए, वो है ना कि मुसलमान जो हैं मोमिन जो हैं वो हमेशा सर बुलंद रहेंगे आज हर दूसरा बंदा जो है वो जुबान पे यही शिकवा लिए फिरता है कि यार टेंशनें बड़ी हैं परेशानियाँ बहुत हैं कारोबार नहीं चल रहा सही समझ नहीं आ रही कि क्या हो रहा है लेकिन सहाबा किराम को देखें कि आपके पास एक वक्त का खाना होता था दूसरे वक़्त का खाना भी मैसर नहीं था लेकिन फिर भी वो खुशहाल थे और हमारे पास तीन तीन वक्त का खाना मौजूद है बल्कि तीन वक्त का नहीं पूरे पूरे महीने का पूरे पूरे साल का राशन हमारे पास मौजूद होता है पैसे भी हमारी जेब में होते हैं लेकिन उसके बावजूद भी हम परेशान हैं सह किराम, कोई माल दौलत नहीं कोई पैसा नहीं कुछ भी नहीं मकान भी नहीं ज़मीनें भी नहीं जागीरें भी नहीं कुछ भी नहीं लेकिन फिर भी खुशहाल और हमारे पास इतना कुछ होने के बावजूद हम परेशान वजह पता क्या है वजह यह है कि हमारे अंदर ना एहसास खत्म हो गया हमारे अंदर एहसास खत्म हो गया है, एहसास नहीं रहा हमारे दरमियान हजूर पागल यही सलात सलाम ने फरमाया कि जिस बंदे के अंदर से एहसास और हमदर्दी खत्म हो जाए वो कुल की कुल खैर से महरूम हो जाता है अब कुल की कुल खैर किस में है एहसास में है हमदर्दी में है एक दूसरे का ख्याल रखने में है लेकिन हम इससे महरूम हैं हमारे अंदर एहसास नहीं है हमारे अंदर हमदर्दी नहीं, नहीं है अपने साथ वालों का ख्याल करना हमने छोड़ दिया जब हम अपने अंदर कैद हो गए जब हम अपने अंदर मखसूस हुए महदूद हुए कि हमने बस अपना ही करना है अपना ही सोचना है तब से हज़रत हम देखे हम कितना परेशान हैं कितना हमारे ऊपर परेशानियों का वज़न है हर दूसरा बंदा परेशान है किसी का कारोबार नहीं चल रहा किसी के घर के हालात नहीं ठीक है वजह क्या है कि हम हमदर्दी और एहसास से ख़त्म हो चुके हैं हमारे अंदर ये चीज़ें नहीं रही तो मुहदस है तो मुफक्र है तो मुफसर है तो आलिम है तो कारी है तो हाफिज है तो बहुत बड़ा जाहिद है तो बहुत बड़ा आबिद है तो बहुत बड़ा नमाजी है तो बहुत बड़ा हाजी है अगर तेरे अंदर एहसास नहीं है अगर तेरे अंदर हमदर्दी नहीं है तो फिर इन सब का को कोई फ़ायदा नहीं तू तो मदीने भी जा तू तो मक्के भी जा तू तो नमाजें पढ़ तो माथे पे निशान डाल दे अगर तेरे अंदर एहसास नहीं है तो ये किसी काम का नहीं है क्योंकि एहसास हमदर्दी जो है ये कुल की कुल भलाई है और जो बंदा इससे इससे महरूम हो जाता है तो रब तला फरमाता है हजूर पाकाम फरमाते हैं कि वो कुल के कुल खैर से महरूम है तो हज़रत हम हम अपने अंदर ज़रा झांक के देखें कि क्या हमारे अंदर एहसास है हमारे अंदर हमदर्दी है अपने साथ वाले बहन भाइयों का ख्याल करना हमारे अंदर है नहीं बस हमारी ज़िंदगी गुजर रही है हमारा दिन अच्छा गुजर गया बस हमें किसी की परवाह ही नहीं है जो मर्जी होता रहे जैसे मर्जी होता रहे हमें क्या लगे किसी से साहिब मुसलमान ही नहीं थे मुसलमान तो ये थे कि अपने साथ वाले भाई को परेशान देख के न तड़प उठते थे गमकीन देख कर बराबर के शरीक होते थे उनका दर्द अपना दर्द समझते थे क्या हुआ कि आज हम एक दूसरे का एहसास करना भूल गए हम दर्दी हमारे अंदर से ख़त्म हो गई और हजरत जी मैंने जो कुरान मजीद की आयत पढ़ी है उसमें रब तला फ़रमाता है कि वतिल कल्यामामदाविल बिन नन्नास के लोगों के दरमियान दिन बदलते रहते हैं उतार चढ़ाओ गरीब को अमीर अमीर को ग़रीब ये रब तला करता रहता है तो हजरत ही इन चीज़ों से डरना चाहिए अगर हमें रब तला ने दौलत फरमाया अगर रब तला ने हमें माल फरमाया हमें चाहिए कि हम उसको रब तला के रास्ते में खर्च करें हमें चाहिए कि हम उसको गरीब और मस्किन बंदों के ऊपर खर्च करें ताकि हमारी दुनिया भी अच्छी हो और हमारी आख़रत भी अच्छी हो